देख रहे हो टी एक्सपेरिमेंट। दोस्तों पिछले एक वीडियो में हमने ओपन किया था यार नोकिया 105 मोबाइल को, तो यार आज की भी जो वीडियो है वो कुछ उसी टाइप की होने वाली है। आज भी हम एक ही इस फ़ोन को खोल के देखने वाले हैं और देखेंगे भाई क्या क्या चीज़ें हमें इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगी। क्या इसकी जो पार्ट्स हैं यार ये उसी मोबाइल की तरह होंगे या कुछ डिफरेंट देखने के लिए मिलेगा। तो यार आप बने रहिए मेरे साथ इसी वीडियो में, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ इस फ़ोन के बारे में, क्या है इसके अंदर और कैसी चीज़ें इसके अंदर से निकलने वाली है। काफ़ी पुराना फ़ोन है यार, खोलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। पुरानी चीज़ें जो है यार देखने के लिए इसमें मिलेंगी। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए जल्दी से करते हैं अपनी इस इंटरेस्टिंग सी वीडियो को शुरू।
पूरी उम्मीद करता हूँ आपको इस फ़ोन के बारे में अब तक सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर ऐसी कोई बात है यार जो आपको समझ में नहीं आई या फिर ऐसी कोई चीज़ जो आपको समझ में नहीं आई है इस फ़ोन के बारे में, तो आप नीचे कमेंट कर देना, मैं आपको पक्का रिप्लाई दे दूंगा और इस चीज़ को समझा दूंगा। तो यार वैसे तो यार मेरे घर में ये पुराना फ़ोन पड़ा था, वैसे तो अभी तक चलता ही था, पर अब तो यार ये खोल दिया मैंने, तो अब तो ये बेकार हो गया, अभी तो ये कबाड़े में ही जाना है। तो ये यार आपको ये वीडियो कैसी लगी, पुरानी चीज़ देख के आपको कैसा मज़ा आया या नहीं आया, या मुझे आगे और भी ऐसी पुरानी चीज़ों पे वीडियोस बनानी चाहिए, आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आगे इसी टाइप की वीडियोस लाऊं या फिर अपने चैनल पे ना लाऊं। तो बस यार आज की वीडियो में बस इतना ही, जल्द मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में दी बेल आइकन को प्रेस कर दे, ताकि मेरे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। तो जय हिंद, जय भारत।